देखिए दोस्तों, ये डॉगी खाने के लिए ये उल्टा उठाता है और बंदर ये देखिए इस पे नाराज़ होकर इसको काटने के लिए दौड़ता है। ये देखिए इससे झगड़ा कर रहा है, इसको खाने नहीं दे रहा है। कुत्ता बार बार कोशिश कर रहा है, लेकिन बंदर इसको बार बार दूर हटा देता है। ये देखिए दोनों में दोस्ती भी है और दोनों में लड़ाई भी है। ये देखिए फिर एक बार कोशिश करेगा या नहीं करेगा।